Good morning, friends. My name is DL Goswa. Today I am going to tell about success formula. You know what is success formula? How to fit your health. This is success. What is health? Health is your money. A strong body have a strong mind. Our body is a temple, so we have to care on yourself. Like temple, we must do exercise on daily basis. If we want to earn money, we should maintain our body through our exercise. Whenever you are walk, try to walk early in the morning. सुबह गर्म पानी पिएं. जापानी इज वर्ल्ड के हेल्थीएस्ट लोगों में से एक हैं. वाई यू नो बिकॉज दे आर ड्रिंकिंग हॉट वाटर. जब आप ठंडा पानी पीते हैं तो आपकी बॉडी उस पानी के टेम्परेचर को बॉडी के टेम्परेचर तक लाने के लिए एनर्जी का इस्तेमाल करेगी जो वेस्ट हो जाती है. तो आप अपनी बॉडी को गर्म पानी से हाइड्रेट कर सकते हैं. साथ ही साथ डिटॉक्सीफाई भी कर होती है. और आप अपनी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करने के लिए मेडिटेशन कर सकते हैं. साथ ही नेचुरल जूस भी पिएं. आप ऐसे फ्रूट्स खा सकते हैं जो आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाए. पूरे दिन थोड़ा थोड़ा खाना खाएं. वेट लॉस, जब आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए एक्सरसाइज करना ज़रूरी है, पुशअप करना ज़रूरी है. तो आप अपनी मसल्स को स्ट्रेस करते हैं. जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं तो ये टूटती है और वे फिर से दोबारा से प्रोटीन दोबारा बन जाती है. अगर आप मसल्स रिबिल्ड नहीं करते तो आपका मसल्स एट्रोफी हो जाती है. जिस चीज़ का आप इस्तेमाल नहीं करते आप वो वेस्ट हो जाती है. तो अगर आप मसल्स यूज़ नहीं करते तो आपकी बॉडी में फैट जमा होगा जिसकी वजह से आपको दिक्कत आएगी. योर बॉडी डजंट मेक फॉर रेस्ट. इफ़ यू आर नॉट यूजिंग योर बॉडी देन इट विल गोइंग टू डैमेज. आप मसल्स को डेवलप नहीं करेंगे तो एट्रोफी हो जाएगी. जो आपका फैट नहीं मसल्स बनानी है. आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करें, एक्सरसाइज करो, स्वस्थ रहो, हेल्थी रहो, खुश रहो और साथ साथ में योगा एक्सरसाइज करते रहो. थैंक यू माय लवली ऑडियंस.